गाइस, मेंटोर सुनील आस्था स्पीच एंड हियरिंग केयर का यूट्यूब चैनल और ऑटिज्म और एडीएचडी के ऊपर बात 89th वीडियो है। ये स्वीटी शेख के कमेंट से इंस्पायर्ड है ये वीडियो। उन्होंने कमेंट किया है कि हियरिंग टेस्ट यानी सुनाई की जो जांच है, सुनने की जो जांच है, उसकी कितनी इंपॉर्टेंस है ऐसे बच्चों में, क्या हमें कराना चाहिए या नहीं कराना चाहिए, कितनी ज़रूरत है, हमें कैसे पता चलेगा, इसके बारे में ये वीडियो है। आप जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट ज़रूर कीजिए, क्योंकि आपके कमेंट के ऊपर भी कोई वीडियो बन सकता है जैसा स्वीटी के कमेंट के ऊपर बन रहा है। तो स्वीटी, वीडियो डेडिकेटेड है तुम्हें, बाकी सब लोग इससे बेनिफिट करेंगे डेफिनेटली, मुझे भी यकीन है। आप लोग जब पूछते हैं इससे मेरा भी नॉलेज ड्रिलिंग होता है, तो आप ज़रूर क्वेश्चन पूछते रहिए, कमेंट्स करते रहिए ताकि नए नए वीडियोस बनते रहें। सो माय डियर स्वीटी, इसमें क्या होता है कि जब ये प्रॉब्लम आती है ADHD और ऑटिज़म की, तो इसमें ADHD मीन्स अटेंशन डेफिसिट हाइपर एक्टिविटी डिसऑर्डर। तो कई बार आप देखेंगे कि बच्चा कई सिचुएशंस में सुन रहा है, कई सिचुएशंस में नहीं सुन रहा है। तो आप कैसे डिटर्मिन करें कि हेयरिंग टेस्ट की ज़रूरत है कि नहीं है? सबसे पहला काम आप क्या करें, आप अपने मोबाइल फ़ोन को ज़रा सा छुपा के उसका कोई फेवरेट सॉन्ग, फेवरेट म्यूज़िक कम आवाज़ में, लोवेस्ट वॉल्यूम में चलाने की कोशिश करें। अगर वो जा कर के मोबाइल को ढूंढने लगता है, सर्च करने लग, क्योंकि ऐसे बच्चे आपको रिएक्ट करें या ना करें, म्यूज़िक को या फिर एडवर्टाइजमेंट को, इस तरह का कुछ भी होता है, या उनका फेवरेट कार्टून हो या कोई फेवरेट शो हो, उसको फटाफट से रिएक्ट करते हैं। तो आप इस बात को ज़रूर देख लीजिए कि क्या वो उस पर रिएक्ट करता है आपकी आवाज़, क्योंकि ह्यूमन बीइंग से उन्होंने विड्रॉ कर लिया है। दे हैव विड्रॉन सोशली, यानी ह्यूमन जो एनवायरनमेंट है, ह्यूमन वर्ल्ड है, उसमें वो अटेंड नहीं करना चाहते, लेकिन उनका अपना वर्ल्ड है। क्योंकि मोबाइल देख देख के उनका काम ख़राब हो गया, मोबाइल टीवी देखने के बाद उनका काम ख़राब हो गया, तो उनका जो अभी अटेंशन और फोकस है टीवी और मोबाइल में पूरा पूरा है। तो वो क्या करेंगे, टीवी और मोबाइल की आवाज़ को तो डेफिनेटली अटेंड करेंगे। तो आप ये देखिए कि उनका फेवरेट म्यूज़िक या फेवरेट कार्टून या फेवरेट शो जब आप चलाते हैं, तो क्या वो दौड़ के टीवी के पास या मोबाइल के सामने आ जाते हैं या नहीं आते। अगर वो ऐसा करते हैं और आपकी आवाज़ को रिस्पॉन्ड नहीं कर रहे, आप यकीन मानिए आपको किसी टेस्ट की ज़रूरत नहीं है। टेस्ट की ज़रूरत कब होती है, जब वो किसी भी चीज़ को रिस्पॉन्ड नहीं कर रहे हैं। यानी आप कोई म्यूज़िक चला रहे हैं, चिल्ला रहे हैं, चीख रहे हैं, उनकी फेवरेट कोई चीज़ कर देते हैं, खाली देख करके वो पूरा इशारे कर रहा है, लेकिन वो चीज़ को सुन करके नहीं देख रहा, सुन करके उसकी तरफ नहीं जा रहा, पूरा अटेंशन नहीं दे रहा, दैट इज़ अलार्मिंग। फिर उसका फेवरेट चॉकलेट या टॉफ़ी, उसमें जब रसल करते हैं आप, यानी उसको आप थोड़ा सा बजाने की कोशिश करते हैं, जैसे टॉफ़ी के रैपर्स हो गए, चॉकलेट के रैपर्स हो गए, तो क्या वो उसको अटेंड करता है? इसको भी आप देख सकते हैं। उसके अलावा जब आप उसका फेवरेट मिल्क बनाते हैं, कुछ बनाते हैं, तो जब आप स्ट्रेनिंग करते हैं स्पून से, कुछ करते हैं, तो क्या वो तब देखता है? तो ये थोड़ी सी चीज़ें हैं जो आपको गौर करना, और अचानक से बीच बीच में आवाज़ लगाते रहिए। तो ये बहुत थोड़ी सी चीज़ें जो आपको ऑब्ज़र्व करनी पड़ेंगी टेस्ट करवाने से पहले। अगर इन सब चीज़ों में वो फेल होता है, तब हेयरिंग टेस्ट करवा सकते हैं, लेकिन वो भी स्पेशलिस्ट को दिखाने के बाद। पहले खुद डिटर्मिन कर लीजिए। और एक बात याद रखिए कि मदर से बढ़िया टेस्टिंग मशीन कोई नहीं है। मदर सबसे ज़्यादा अच्छे से बता सकती है कि मेरा बच्चा सुनता है या नहीं सुनता है। तो टेस्टिंग के लिए तो आप कभी भी जाएंगे, देखिए, एक MRI करा लो, एक बैरा टेस्ट करा लो, एक ASSR करा लो, एक ऑटोकोस्टिक एमिशन करा लो, ये 4-5 टेस्ट सब लोग लिख देते हैं और आपके 25-30 हज़ार रुपये इसी काम में निकल जाते हैं। इसलिए आप पहले देख लीजिए, थोड़ा सा एक घर पर टेस्टिंग हल्की सी, जैसे मैंने आपको बताया, हल्की हल्की आवाज़ों से आप टेस्ट कर लीजिए, उसकी फेवरेट आवाज़ों से आप टेस्ट करने की कोशिश कीजिए। अगर वो उस पर रिस्पॉन्ड करें तो आप समझ लीजिए कि ये प्रॉब्लम उसके लिए हेयरिंग का प्रॉब्लम नहीं है, अटेंशन का प्रॉब्लम है। और अटेंशन डेफिसिट और हेयरिंग डिसऑर्डर वाले जो बच्चे होते हैं, वो पूरा अटेंशन देते हैं। जिनको हेयरिंग की प्रॉब्लम होती है, वो इशारे से सारी बातें करते हैं, सब इशारे करने लगते हैं। तो ये आप थोड़ा सा देखिए, अगर आपका बच्चा इशारे नहीं करता और सुनता भी नहीं है, तो अटेंशन पहले आप उसकी चेक कर लीजिए, कहीं अटेंशन डिसऑर्डर तो नहीं है। अगर वो प्रॉब्लम है, उसके बाद आपको हेयरिंग टेस्ट की ज़रूरत नहीं। अगर वो सारी चीज़ों के लिए खूब इशारे करता है और इतने परफेक्टली इशारे, क्योंकि ये बच्चे जो होते हैं जिनको डेफनेस होती है, जिनको हेयरिंग लॉस होते हैं, उनको इशारे इतने परफेक्टली करने आ जाते हैं कि वो एक बड़े से या इंटेलिजेंट बंदे से भी ज़्यादा अच्छे इशारे करते हैं। तो अगर वो इतने अच्छे इशारे कर रहे हैं, दैट मीन्स आप समझ लीजिए कि इसके साथ हेयरिंग का प्रॉब्लम है, क्योंकि उसके साथ अटेंशन का इशू नहीं आ रहा। तो ये थोड़ा सा आप ध्यान रखिए। उसके बाद आप किसी भी तरह की टेस्टिंग के लिए जाइए। तो माय डियर फ्रेंड्स, होप आपको आपका आंसर मिल गया होगा। आप सब लोग भी ऐसे ही कमेंट करते रहिए, और मैं चाहता हूं कि आपके कमेंट्स के ऊपर ही बाकी के सब वीडियो बन करके मैं 100 वीडियोस की गिफ्ट आपको देना चाहता हूं ऑटिज्म ADHD पे। ये 89th वीडियो है। चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। थैंक यू, बाय बाय।